लोग मुंबई के क्षेत्र में ठाणे डिस्ट्रिक्ट में डोम एक कनेक्शन है त्याला 3-3 ओलं मारता आणि भाड्याने पाणी देतात। इस वक्त हम लोग मुंबई के बांद्रा ईस्ट में हैं। स्कूल के छात्रों के लिए फाइट बैक एसोसिएशन ने तो पहल की है, लेकिन सरकारी अधिकारी कब पहल करेंगे? इतनी तकलीफ होती, सांस लेने को नहीं होता। आवाज आपकी। नमस्कार, मैं हूं प्रेमलता मौर्य। स्वागत है आपका आवाज़ आपकी में। जी हां, हम इस समय खड़े हैं कुर्ला के 159 वार्ड में, जहां पर अशरफ आजमी जो यहां पर कई सालों से सपा में रहकर लोगों की सेवा कर रहे हैं। आइए उनसे ही जानेंगे कि अब तक इलाके में क्या क्या काम हुआ है। सर, आपसे जानेंगे कि जिस तरीके से इलेक्शन आता है तो देखा जाता है कि कहीं ना कहीं लोगों को रिझाने के लिए किस तरह से अलग अलग हथकंडे अपनाए जाते हैं, लेकिन आप अब तक अपने इलाके में कितना काम कर चुके हैं? देखिए, जहाँ तक काम का ताल्लुक है, पिछले 10 सालों से मैं इस इलाके में हूँ और पहली बार जब 6000 वोट से हम लोग चुनाव जीते थे, तब दूसरी बार अगर हम लोग काम नहीं किए होते तो ये मार्जिन और नहीं बढ़ती। पहली बार 6000 वोट मिले, दूसरी बार 10,000 वोट मिले। दूसरी बार जिन लोगों के सामने चुनाव लड़ा, कांग्रेस के प्रत्याशी थे, विरोधी पक्ष नेता के लड़के थे, मुख्यमंत्री तक इस इलाके में आए हैं। मुख्यमंत्री को यहाँ के लोगों ने रूबरू देखा है, मुंबई शहर में और कहीं देखा ना देखा हो, यहाँ देखा गया। उसके बाद एक काम का बड़ा लंबा सिलसिला शुरू हुआ और आप अगर इस बात को माने तो मेरा ये दावा है कि आज़ादी के बाद कुर्ला में अभी तक किसी ने इतना काम नहीं किया जितना मैंने किया है, और उस बात का अंदाज़ा 2 चुनाव में लगाया जा चुका है। आने वाले चुनाव में जो 3-4 महीने के बाद होने जा रहे हैं, मैं इस बात का फिर दावा करने के लिए खड़ा हुआ हूँ कि अगर मैंने आज़ादी के बाद सबसे ज़्यादा काम किया है तभी आप मुझे वोट दीजिए। और जहाँ तक कामों की बात है तो इस इलाके में अगर बड़े कामों की संख्या आप जानना चाहती हैं तो यहाँ पर भारती नगर एक जगह है, वहाँ से विद्या विहार को एक रोड बड़े नाले पे जा रहा था। 2010 में हमने उसका इनॉग्रेशन किया। महानगर पालिका के इतिहास में सबसे बड़ा रोड 109 करोड़ का 1.5 किलोमीटर का रोड हमने बनाया है। अगर आप यहाँ से विद्या विहार जाना चाहेंगी तो किसी ज़माने में उसमें 1.5-2 घंटे लगा करते थे, अब वो 7 मिनट में हम विद्या विहार यहाँ से पहुँचते हैं। उसके अलावा इस इलाके की सड़कें, इस इलाके में पानी की समस्या, इस इलाके में छोटी मोटी जो स्लम के अंदर प्रॉब्लम्स होती हैं, आप जाकर देख सकती हैं। शौचालय से लेकर हर वो चीज़ जिसको एक स्लम के लोगों की ज़रूरत माना जाता है, हमने उस पर पूरी तरह से नज़र रखी और हर तरह से काम किया। एक स्कूल है मेरे इलाके में, विनोबा भावे नगर, कुछ बड़े लोगों ने उस पर प्रॉपर्टी कार्ड पर अपना नाम लिखा लिया था। 8 साल के सख्त संघर्ष के बाद वो स्कूल, जो 12 कमरों का स्कूल था, जहाँ पर ग्राउंड फ्लोर में स्कूल था, वो 1973 से, अब वो स्कूल का रीडेवलपमेंट का काम पिछले महीने में शुरू किया है हमने, और 19 करोड़ रुपया महानगर पालिका ने उसके लिए मेरे आग्रह पर, मेरे निवेदन पर पास किया। और वहाँ पर जो स्कूल बनेगा वो ग्राउंड +4 बनेगा, और वहाँ पर कम से कम आज जो 1200-1500 बच्चे पढ़ रहे हैं उनकी संख्या आने वाले दिनों में 5000 होगी। वहाँ पर उर्दू, हिंदी और मराठी मीडियम की स्कूल चलती है। आने वाले दिनों में मेरी भरपूर प्रयास रहेगी कि वो 7वीं तक चलने वाली स्कूल 10वीं तक हो, और मेरी कोशिश रहेगी कि मैं वहाँ पर एक इंग्लिश मीडियम स्कूल भी शुरू कर सकूँ, जहाँ गरीब आदमी का बच्चा, प्लम्बर का, रिक्शा ड्राइवर का, फेरी वाले का, छोटी मोटी मजदूरी करने वाले का बच्चा उस इंग्लिश मीडियम स्कूल में पढ़कर अपने माँ बाप के सपने को पूरा कर सके, जो एक बड़े परिवार के माँ बाप अपने बच्चों के लिए देखते हैं। जी बिल्कुल सर, जिस तरीके से महिलाओं की अगर बात की जाए, एक जेंट्स जब घर से बाहर जाता है तो उसे उतनी असुविधा नहीं होती जितनी एक महिला के लिए होती है, तो किस तरीके से इस पे कार्य किया है आपने? देखिए, मैं अगर ये बात करूं तो मैं आपको जानकारी दे दूं कि महिला बाल कल्याण हमारा विभाग है। मेरा दावा है, आप RTI से निकाल सकती हैं, पूरे मुंबई शहर में कम से कम मैंने अपने इलाके में 700 से 750 सिलाई की मशीनों से लेकर आटा पीसने की मशीन और मसाला पीसने की मशीन दी है। और मैं ये इसलिए दावे से कह सकता हूँ कि RTI का ज़माना है, आप पता लगा सकती हैं। उसके अलावा महिलाओं के लिए हमने बचत गट की सुविधा की है। हम छोटी छोटी जो उनके प्रॉब्लम्स है, जिसमें ख़ास तौर से सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो इलाके में होता है पानी की समस्या, आप पता लगा सकती हैं। मेरे इलाके के इतने बड़े क्षेत्र में शुरू के दिनों में जब हम लोग आए थे आज से 10 साल पहले, तभी हमने 3 साल के अंदर 8 करोड़ की पाइपलाइन सारी रिनोवेशन की, नई पाइपलाइनें डाली, बंच ऑफ कनेक्शन किए और उनको पानी की सुविधा दी। आज शौचालय आप कहीं भी चले जाएं, जहां आप खड़ी हैं उसके पीछे शौचालय है। आप देख सकती हैं कि जो टाइल्सें लगी हुई हैं यहाँ पर,
मेरा दावा है कि बहुत कम लोग अपने घरों में लगा पाते हैं। ऐसी टाइल्स हमने वहाँ पर लगाने की कोशिश की। लाइट जलती है, पानी की सुविधा है। अगर आप देखेंगे कि स्लम के अंदर सबसे बड़ी समस्या अगर इस तरह की जो होती है छोटी मोटी, उसमें बहुत सी समस्याएं आप देख लीजिए कि हेल्थ के इश्यूज़ से होती हैं। बाबा हॉस्पिटल का जो जगह है, हमारी कोशिशों से, तमाम लोगों की कोशिशों से वहाँ पर एक इमरजेंसी वार्ड बनने जा रहा है। उसका प्रयास हमने भरपूर तरीके से किया। साइन, केम और नायर के अस्पतालों में हमारे लोगों को अच्छी चिकित्सा मिले और वहाँ पर उनको जल्द से जल्द वहाँ पर उनको जाने के लिए आसानी से उनको सुविधा उपलब्ध हो, उसके लिए हम लोग कार्यरत हैं। न सिर्फ कुर्ला बल्कि मुंबई और एतराफ़ के इलाके, महाराष्ट्र के इलाके और उत्तर प्रदेश से भी लोग आते हैं। और मैं जिन लोगों की ताकत के बलबूते पर ऊपर वाले के बाद यहाँ पर पहुँचा हूँ, मैं हमेशा उनको ये उस बात का एहसास है कि अस्पतालों के ताल्लुक से जो बड़ी समस्या स्लम की है उसके ऊपर हम लोग काम कर रहे हैं। रोशनी है, धुआं है, पानी है, ये सारी चीज़ें हम लोगों ने भरपूर तरीके से प्रयास किए हैं। महानगर पालिका के पैसे को किस तरह से इस्तेमाल में लाया जाए, मेरा वार्ड उसका जीता जागता नमूना है। आप किसी भी इलाके में चले जाएं, पॉलिटिकल विरोधी मेरे अगर होंगे वो इस बात को ज़रूर कहेंगे कि हम इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लेकिन वो इस बात से इनकार नहीं करेंगे कि आप जो है ये साबित कर दें कि अशरफ आज़मी ने काम नहीं किया है। और यही वजह है कि मैंने काम किया। दूसरे बगल के वार्ड में मेरे भाई अरशद आज़मी ने काम किया और 2012 में जब हमने 2 सीट पर चुनाव लड़ा तो आपको जानकर खुशी होगी कि मुंबई महानगर पालिका के इतिहास में, 125 साल के इतिहास में अभी तक कोई हस्बैंड एंड वाइफ एक साथ चुन के नहीं गए। मेरे भाई और मेरी सीट पर हम 2 लोगों ने, वो सीट लेडीज़ हो गई थी, इसलिए दिलशाद आज़मी को लड़वाया और वहाँ से भी हम चुन के गए। और आने वाले दिनों में हमारी एक कोशिश है कि जो वार्ड का डिवीज़न हुआ है नए तरीके से, उसमें वार्ड नंबर 165 और 167 बना है हमारे लिए। 167 जहां आप खड़े हैं, यहां से मैं अभी नगर सेवक हूं, लेकिन ये सीट महिला हो गई है, इसलिए हम लोग अपने घर से दिलशाद आज़मी को यहां से लड़ाना चाहते हैं। पीछे का वार्ड जो है वो पहले लेडीज़ हुआ करता था, वो जेंट्स हो गया है। वहाँ से मैं खुद प्रत्याशी बनकर सपा का वहाँ से अपनी उम्मीदवारी मांग रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि पार्टी मेरे हक़ में फ़ैसला करेगी और आने वाले दिनों में भी सपा के झंडे तले हम लोग महानगर पालिका में। सर, हम लगातार इसी तरह से जारी रहेंगे, लेकिन रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। हर एक आदमी, हर एक बच्चा, छोटा हो या बड़ा, इनका नाम बोलिए, नगर सेवक बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नगर सेवक के काम से नाम बड़ा होता है। इसीलिए हम लोग आज तक तो हम लोग का अनुभव ये है कि हर जगह, हर गली जो साफ़ सुथरी और गटर नाले, जो मुंबई में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है गटर नालों का, यहाँ पे आप चारों तरफ घूम के देखिए, ये वार्ड का कोई प्रॉब्लम नहीं आज तक हम लोग को मिला। आवाज आपकी। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम हमारे कैमरामैन से अनुरोध करेंगे कि वो एक बार यहाँ पर कैमरा घुमाकर लोगों को दिखाएं कि किस तरीके से यहाँ पर जो है लोग इकट्ठा हुए हैं और ये बताना चाहते हैं कि उनके नगर सेवक ने उनके इलाके में कितना काम किया है और यहाँ तक कि क्या ये काम उतना हुआ है जितना उन्होंने दावा किया है। और दिखाना चाहेंगे कि बड़ी संख्या में यहाँ पर जो है महिलाएं भी हैं, जेंट्स भी यहाँ पर मौजूद हैं। वहीं और लोगों से हम बात करके जानना चाहेंगे कि क्या जितना नगर सेवक ने यहाँ पर दावा किया है काम करने का, क्या उतना काम इस इलाके में हुआ है। आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से कहा जा रहा है कि पानी की समस्या नहीं है, टॉयलेट की समस्या नहीं है, या सड़कों की अगर हम बात करें, बीएमसी भी लगातार ये दावा करती है कि गड्ढों को जो है मुंबई शहर से हटा दिया गया है, लेकिन यहाँ पर सड़कें जो हैं कम दिखाई देती हैं और गड्ढे जो हैं सबसे ज़्यादा हैं। तो आप क्या कहेंगे, किस तरीके से आपके इलाके में काम हो रहा है? मैं तो पहले ये बताना चाहूँगा कि हमारे यहाँ आप अभी गुजरी होंगी तो गड्ढे तो है ही नहीं, लेकिन हमारे इलाके से गुजर के आप बाहर निकलेंगी तो आपको लगेगा कि हाँ गड्ढे हैं। लेकिन हमारे जो नगर सेवक हैं, इन्होंने बताया कि काम किसको बोलते हैं और काम कैसे किया जाता है। सबसे बड़ा मसला काम करने का होता है। जो काम करता है वो जीत के आता है। ये आप खुद देख रही हैं कि ये सेकंड टाइम है और इंशाल्लाह थर्ड टाइम भी यही आएंगे, क्योंकि काम ही आदमी को जिताता है। हमारे यहाँ पे आप ये LIG है, लोअर इनकम ग्रुप, लेकिन इन्होंने महाडा की कॉलोनी होते हुए BMC के फंड से वहाँ पेवर ब्लॉक लगाए, चलने की सुविधा हो गई हमको अच्छी, और गैस पाइपलाइन का काम करवाया है, अच्छा काम हुआ है। और हमने ये देखा है कि हमारी कोई भी समस्या हो, एक फ़ोन करें, ये हाजिर है। इससे ज़्यादा और क्या चाहिए हमें।
जी बिल्कुल, यहाँ पे लोगों का कहना है कि एक फ़ोन पे जो है उनके नगर सेवक उनकी समस्याओं को हल करने के लिए उनके सामने मौजूद हो जाते हैं, उनके साथ खड़े होते हैं। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से अगर हम बात करें, महिलाओं को सबसे ज़्यादा असुविधा होती है जब वो घर से बाहर निकलती हैं, तो क्या आप जब इस इलाके से गुजरती हैं, कभी टॉयलेट की समस्या होती है, कभी भीड़ की समस्या होती है, तो किस तरीके से यहाँ पर आप गुजरती हैं, तो क्या क्या आपने देखा है अब तक? अभी तो इधर कुछ समस्या है नहीं, जो पानी पीने का जो प्रॉब्लम था वो तो सब सॉल्व हो चुका है। अभी तो इधर समस्या का प्रॉब्लम कुछ है ही नहीं, बस इतना ही। आप क्या कहना चाहेंगे, किस तरीके से नगर सेवक जो कह रहे हैं कि सारा काम यहाँ पर किया गया है, तो आप सहमत हैं उनकी बातों से? नगर सेवक के काम से हमारे यहाँ सब संतुष्ट हैं। यहाँ के लोग जमा होने से आपको एहसास हो चुका है कि यहाँ का काम किस हिसाब से होता है। यहाँ की साफ़ सफाई हर एक व्यवस्था नगर सेवक के अंडर में होते हुए, और इनका कैसा है कि डेली का विजिट, और सबसे बड़ी बात होती है कि कोई नगर सेवक अपने शेड्यूल में से टाइम निकाल के लोगों को देना बहुत बड़ी बात होती है। इनका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है, हर एक आदमी, हर एक बच्चा, छोटा हो या बड़ा, इनका नाम बोलिए, नगर सेवक बोलने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि नगर सेवक के काम से नाम बड़ा होता है। इसीलिए हम लोग आज तक तो हम लोग का अनुभव ये है कि हर जगह, हर गली जो साफ़ सुथरी, और गटर नाले, जो मुंबई में सबसे बड़ी प्रॉब्लम होती है गटर नालों का, यहाँ पे आप चारों तरफ घूम के देखिए, ये वार्ड का कोई प्रॉब्लम नहीं आज तक हम लोग को मिला। इसीलिए हम लोग नगर सेवक को तो दूसरे, अब इलेक्शन हो रहा है, फिर भी हम लोग चाहेंगे कि यही आए, दूसरा और कोई भी नहीं और किसी को भी नहीं। बिल्कुल, ये चाहते हैं कि लगातार इसी तरीके से उनके नगर सेवक यहाँ पर बने रहें और उनके लिए काम करते रहें। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से यहाँ पर कई साल हो गए होंगे आपको रहते हुए, कितने साल से आप बम्बई में रह रहे हैं? मुंबई में तो 50 साल से रह रहे हैं। तो क्या इस तरीके के नगर सेवक यहाँ पर बने थे पहले भी? नहीं, कोई नहीं, इनके सिवा कोई नहीं आया, फिर यही आएंगे, अभी यही जीतेंगे, समझे? यही जीतेंगे, हम लोग इन्हीं को वोट देंगे, कोई भी आए, कोई पार्टी रहे, समझे? जितने साल से हैं हम लोग पार्टी इन्हीं को वोट देंगे, और ये सब हम लोग काम करते रहते हैं। जब एक मतलब बोला तो आके खड़े रहते हैं। और क्या आप क्या चाहते हैं कि किस तरीके से और डेवलपमेंट जो है कुर्ला के इस इलाके में हो? नगर सेवक अच्छा सही है, इन्हीं को जिताएंगे हम लोग, इन्हीं को वोट देंगे, और गड्ढा गुड्डी सब सही है, और कोई बात नहीं है, इन्हों की आपकी साल इन्हीं को जिताएंगे। जी बिल्कुल, जिस तरीके से अगर कहा जाए तो कुर्ला इलाके को काफ़ी स्लम इलाका माना जाता है, गंदगी भरा माना जाता है, लेकिन यहाँ पर लोगों का दावा है कि उनके नगर सेवक के आने के बाद से यहाँ पर चाहे वो गड्ढे की समस्या हो, या गंदगी की समस्या हो, या टॉयलेट की समस्या हो, इन सब चीज़ों से उन्हें निजात मिला हुआ है। आप लोगों से जानेंगे, कितने साल से आप मुंबई में रह रहे हैं? मैं तो 6-7 साल से रह रहे हैं। तो किस तरीके से यहाँ पर नगर सेवक काम कर रहे हैं, तो कितने खुश हैं उनसे? ना खुश है, हम लोग तो बहुत खुश है कि तीसरे बार और भी आएगा, हम लोग को और सुविधा मिलेगा। अभी पूरा सुविधा मिला हम लोग को, और तीसरा बार आएगा तो और मिलेगा। हाँ, और भी हमारे साथ लोग बने हुए हैं, हम उनसे मिलते हैं, उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या है जो यहाँ पर इन्हें बने रहने के लिए लोग जो हैं इनके इतने सहमति हैं कि लोग यहाँ पर आते हैं और उनके साथ बने रहते हैं, और चाहते भी हैं कि लगातार उनका साथ उनके साथ बना रहे। यहाँ पर एक महिला है, हम उनसे जानेंगे, आप से जानना चाहेंगे इस इलाके में जिस तरीके से पानी की समस्या हो, या टॉयलेट की समस्या हो, या गड्ढों की समस्या हो, या और भी कई समस्या महिलाओं के लिए होती हैं, तो किस तरीके से नगर सेवक के आने के बाद में क्या पूरा काम हुआ है? हाँ, बराबर काम हुआ है। अपना जो नगर सेवक है जैसा काम करते हैं आज तक कोई करके दिया नहीं ऐसा। हर एक चीज़ की सुविधाएं, हर चीज़ में सपोर्ट, चाहे कोई भी चीज़ की जरूरत पड़े, अपना नगर सेवक अपने साथ में, अपने घर के जैसे जितना ये काम करके दिया आज तक कोई करके दिया नहीं है। तो क्या चाहते हैं कि और क्या यहाँ पर डेवलपमेंट हो, जो समस्या हो, आप लोग अगर चाहें तो हमारे चैनल के माध्यम से इन्हें बता सकते हैं, ये उसकी समस्याओं को जो है हल करने की कोशिश करेंगे। हम लोग चाह रहे हैं कि अभी भी आज की डेट में अपना नगर सेवक यही आए। जी बिल्कुल, और भी लोग हैं, हम उनसे जानने की कोशिश करेंगे। क्या चाहते हैं आपकी नगर सेवक जो हैं, जो आपकी अब समस्या जो बची होगी, जिस तरीके से आप लोग दावा कर रहे हैं कि यहाँ पर अब कोई समस्या नहीं रह गई है, तो आप क्या चाहते हैं कि और क्या डेवलपमेंट हो, या यहाँ पे क्या सुधार होनी चाहिए? यहाँ तो अभी हमको तो ऐसा लगता है कुछ सुधार का ये नहीं, सब सुधार हो गई है इधर का। ये नगर सेवक ऐसा है हमारा इधर का कि कोई मतलब प्रॉब्लम इधर टेंशन नहीं रहता इधर कोई नगर सेवक को, इधर पब्लिक को। ये नगर सेवक ऐसा, और लोग बोलते कि वापस यही नगर सेवक आए, और इधर से अगर उनकी मिसेज भी इधर खड़ी रहे तो हम लोग तो ये दुआ करते हैं कि उनकी मिसेज भी इधर से आए, और उधर से अशरफ भाई नगर सेवक उधर से वापस आ जाए जीत के। और इधर ये जब से ये नगर सेवक है, जब से लोगों को कोई तकलीफ नहीं है। आधी रात को फ़ोन करो, चौकी रहो, दवाखाना रहो, कुछ रहो, तो ये आदमी आधी रात को खड़े हो जाते हैं। बच्चे के जबान पे भी, सबके बच्चे के दिलों में, बूढ़े के दिलों में, पब्लिक के दिलों में अशरफ भाई के जो कोई नेता आने ही नहीं मांगता है, ऐसा पब्लिक का जरिया है।
आप क्या कहना चाहेंगे कि जिस तरीके अशरफ जी को लोग इतना प्यार देख रहे हैं, मोहब्बत दे रहे हैं, तो क्या इस तरीके से काम होता है या यहाँ पर नगर सेवक के डर से ऐसे सब चीज़ें हो रही हैं? ऐसा कुछ नहीं है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। जब से हम इनको आए तब से देखते आ रहे हैं कि काम ही काम करते जा रहे हैं। और यह सवाल आप जब बोल रहे कि इस एरिया के अंदर डेवलप के लिए, तो हम चाहते हैं कि अशरफ भाई आगे भी आके हमारा सलम एरिया को डेवलपमेंट के इसमें लेके जाए और आगे जाके हमारी बिल्डिंगों में हमारा मतलब तब्दील हो जाए झोपड़पट्टी। हम ये चाहते हैं और हम आगे ये भी गुजारिश करते हैं कि आगे आने वाली इनकी पार्टी जो है आगे पीछे हो रही है टिकट के लिए, तो हम चाहते हैं कि अगर ये उम्मीदवार अगर निर्दलीय भी खड़े हो जाएंगे तो इंशाल्लाह ताला हम इनके साथ ही देंगे। और अगर ये कोई पार्टी से टिकट भी लेके आते तो इंशाल्लाह इनके साथ ही देंगे हम। और हम इन लोगों को बताना चाहते हैं कि इनके अगेंस्ट में जो लोग आगे खड़े हैं कि हम टिकट इनको नहीं किसी और को दिए, तो हम उनका बाइकाट करना चाहते हैं और हम चाहते हैं कि इन्हीं को लेके आए इंशाल्लाह ताला। और आगे भी हमारा ये लोगों का जो लुधियान है कि अशरफ भाई के अलावा कोई आदमी हमको इधर चाहिए नहीं हमारे एरिया में, क्योंकि ये ज़मीन से जुड़े हुए चलते फिरते हर आदमी के साथ में रिश्ता बनाए हुए रखे हुए, इसके लिए हम चाहते हैं कि यही आवे और कोई नहीं। जी बिल्कुल, यहाँ पर इनका कहना है कि ज़मीन से जुड़े हुए जो है उनके नगर सेवक हैं अशरफ जी, जो लगातार लोगों के बीच में पहुंचते हैं, उनके लिए कार्य करते हैं और वो चाहते हैं कि लगातार वो यहाँ पर बने रहें। आपसे जानना चाहेंगे, जो डेवलपमेंट की बात हो रही है, तो क्या आपको डेवलपमेंट दिखाई दे रहा है कुर्ला में? अल्हम्दुलिल्लाह, हम लोग कम से कम 15-16 साल से रह रहे हैं। जब से हमारे अशरफ भाई हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग को अभी कोई चीज़ का सुविधा नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हर चीज़ की सुविधा है, पानी का हो, टॉयलेट का हो, चाहे गली का हो या कोई चीज़ का हो, कोई चीज़ का मसला नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे जो अशरफ भाई हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। जी बिल्कुल, अशरफ जी से जानेंगे। सर, आपसे जानना चाहेंगे, जिस तरीके से आपके कार्य को लेकर लोग यहाँ पर खुशी जता रहे हैं, तो और क्या क्या डेवलपमेंट की आपने योजना बनाई है या लोगों के लिए क्या करना चाहते हैं कि कुर्ला का जो हो विकास बड़े जोरों के साथ में हो? देखिए, 10 साल पहले जब मैंने अपने सफ़र की शुरुआत की थी मेरे लोगों की मदद से, तो मैंने इस तरह से अपनी उंगली पर हर काम को 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल का दिया था। लोगों ने डबल मौका दिया, मैंने उस काम को 10 साल का ये कर दिया। आपको जानकर खुशी होगी, कुर्ला के अंदर मेरा जो इलाका आता है, स्पेशली जहाँ हम लोग खड़े हैं, ये दोनों वार्ड, जो वार्ड 158 और 159 है, ये दोनों जगह पे जहाँ हम लोग काम कर रहे हैं पिछले 5 साल और यहाँ 10 साल से, तो मेरा दावा है, आप जाके पता कर लीजिए किसी भी मोहल्ले और गली में किसी भी तरह की कोई, मैंने कहा ना, पॉलिटिकल विरोधी होगा तो वो ये कहेगा कि हम इलेक्शन लड़ना चाहते हैं, लेकिन काम किया उसके बारे में ज़रूर जानकारी देंगे। मैं आपको एक और बात यहाँ की बताना चाहता हूँ, ये 67 बिल्डिंगें हैं यहाँ पर LIG MIG की, लोअर इनकम ग्रुप और मीडियम इनकम ग्रुप। कम से कम 1360 रूम्स हैं यहाँ पर, मतलब फ्लैट्स हैं। और आपको जानकर खुशी होगी कि पूरे कुर्ला में अभी तक कहीं भी गैस पाइपलाइन जो महानगर गैस की है वो कहीं भी नहीं आई, लेकिन मेरे इलाके में ऑलरेडी वो सारे घरों में जो LIG MIG के और जो जितनी बिल्डिंगें, शमा, शान, नूरजहाँ, इस तरह की बिल्डिंगों में सारी जगह पर गैस कनेक्शन पहुंच गया। यहाँ से सिलेंडर हटाया गया है और इस वजह से मेरे स्लम के जो इलाके हैं जहाँ हम लोग ये गैस कनेक्शन नहीं दे सकते, वहाँ पर गैस मिलना आसान हो गया। ये सारे घरों में आप जाएंगे तो ये देखिए पीले कलर का, अगर आप उस तरफ बिल्डिंग की तरफ घुमाएँ तो ये पीले कलर का देखिए बिल्डिंग में पाइप गया हुआ है। ये पाइप जो है वो गैस का कनेक्शन है। और मेरा दावा है मैडम कि पूरे कुर्ला में मेन रोड पर भी, जो कमानी से लेकर डेपो तक जाता हो, जो कपाड़िया नगर से लेकर स्टेशन तक जाता हो, या कहीं भी आप न्यू मिल रोड पर जो मेन रोड है, वहाँ अभी तक कहीं भी किसी भी जगह पर गैस का पाइपलाइन नहीं आया, लेकिन मैंने अपने इलाके में ये पाइपलाइन ला दिया है। 3700 घर आज इसका फ़ायदा उठा रहे हैं। आखिरी घर जो है उसको पिछले 2 महीना पहले कनेक्शन मिला और शुरू के घर को कम से कम 2 साल हो गया। तो ये सारी चीज़ें आप चले जाएं, जो बिल्डिंगों के इलाके हैं, जैसे महाड़ा की हमारे यहाँ बड़ी कॉलोनी है, वहाँ हमने प्योर ब्लॉक्स लगाए, वहाँ उनकी सीवरेज लाइन 30-30 साल पुरानी थी, उसको बराबर करके दिया। जहाँ हम महानगर पालिका का फंड नहीं लगा सकते हैं, वहाँ हमने अपने तौर पर अरेंज कर उनके जो गार्डन्स वगैरह टूट गए थे उनको बनाने का काम किया, बेंचेस दिया, ट्री लगाने का काम किया। उनके सारे लोगों की समस्याओं को एक साथ जोड़कर हमने इस कुर्ला के अंदर, आधा कुर्ला हमारे पास है और आधे कुर्ले के अंदर हमने बैठकर लोगों को धर्म और जात के नाम पर नहीं, भाषा और प्रांत के नाम पर नहीं, बल्कि समस्या के नाम पर हमने हर आने वाले का स्वागत और इस्तकबाल किया। और यही वजह है आपको। जी बिल्कुल अशरफ जी, हम आपसे लगातार बने रहेंगे, लेकिन यहाँ पर रुकते हैं हम छोटे से ब्रेक के लिए। हमारे मोहल्ले में इतना गंदा पानी बहता है, संडास बाथरूम का पानी बहता है, नमाज पढ़ने वाले लोग उसी रास्ते से जाते हैं और हम जब कंप्लेन करते हैं तो कहते हैं हम नहीं जाएंगे, वो कहते हैं हम नहीं जाएंगे। तो हम कहाँ से क्या करा जाए? आप ये बताइए, मस्जिद का घर है, रास्ता है, सब आते जाते हैं, संडास बाथरूम का पानी पूरा गली में, मोहल्ले में। अब इससे बीमारी नहीं फैलती, ये बीमारी नहीं फैलेगी तो क्या होगा आप बताइए। आवाज आपकी।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। हम 159 वार्ड में खड़े हैं जहां पर अशरफ आज़मी जी अपने लोगों को एक अलग नज़रिया देखने का बीएमसी में एक चुनाव के बाद में दे रहे हैं और वो चाहते हैं कि आने वाले चुनाव में वो यहां पर जीत के आएँ और अन्य कामों को जो उन्होंने अब तक बाकी रखा है वो पूरा हो। आपसे जानेंगे, जिस तरीके से नगर सेवक ने दावा किया है कि सारा काम यहाँ पर हो रहा है, गड्ढे भर दिए गए हैं, पानी की समस्या नहीं है, टॉयलेट की समस्या नहीं है, और भी जो चीज़ें हैं महिलाओं को लेकर है, कई तरह के रोजगार जो है वो दे रहे हैं, तो क्या आप चाहते हैं कि क्या डेवलपमेंट जो है कुर्ला में हो? जी, मैं खुद एक समाज सेवक हूँ और मैं इनके इलाके से नहीं हूँ बल्कि दूसरे इलाके से हूँ, लेकिन फिर भी हर छोटी मोटी चीज़ के लिए, कुछ ज़रूरत के लिए या कुछ हेल्प चाहिए होगी तो मैं अशरफ भाई जी के पास आता हूँ, क्योंकि ये ऐसे नगर सेवक है जिन्होंने यहाँ का माहौल ऐसा बनाया है कि मतलब जैसे अगर बोलने जाऊँ कि यहाँ का हर एक बच्चा और हर एक बूढ़ा अपने आप को नगर सेवक समझता है। क्यों? क्योंकि उनको मालूम है कि कोई भी अगर काम हो या कोई भी चीज़, आधी रात को भी अशरफ भाई के पास जाएंगे तो वो अपने लिए वहाँ पे आधी रात को भी खड़े होने वाले नगर में सेवक में से एक नगर सेवक है। तो यहाँ का माहौल ही ऐसा बना हुआ है कि मतलब लोगों को जो मदद चाहिए होती है, जो काम चाहिए, जैसे गटर का काम है या खड्डे का काम है, जैसे आप देखते हैं बारिशों के बाद में इतनी तकलीफ़ होती है, एक सामान्य जनता जो आम आदमी जो है वो बारिश में तो परेशानी होता है, लेकिन यहाँ के जो नगर सेवक है इनका जो काम इतना बढ़िया जो चल रहा है, जो तरीके से कर रहा है, तो हम लोग भी कभी कभी मार्गदर्शन लेने के लिए अशरफ भाई जी के पास आते हैं और इनका बहुत ही योगदान हमें रहता है। जिस तरीके से बीएमसी लगातार दावा करती है कि गड्ढे भर दिए गए हैं, बरसात में पानी नहीं जो है सड़कों पर जमा होगा या लोगों के घरों में पानी नहीं जाएगा, तो क्या दावा करते हैं आपकी वाकई में ये सब चीज़ें हैं? वाकई में ये सब चीज़ें हैं, क्योंकि ये हमारे नगर सेवक है, इनकी वजह से पूरे जितने भी बड़े नाले से लेके छोटे नाले तक यहाँ पे इतना काम हुआ, इतनी साफ़ सफाई हुई है कि इसके मतलब कोई हिसाब ही नहीं है। मैं रहता हूँ भारती नगर में 5 शौचालय टॉयलेट है और टॉयलेटों की हालत आप जाके देखिए, इस वक्त इतनी अच्छी तरह से उसका काम हुआ है, हर तरफ टाइल लगी हुई है, गलियों में लादी लगाया गया है, मतलब चलने फिरने के लिए इतना अच्छा रास्ता बन गया है कि वहाँ पे कोई तकलीफ़ नहीं होती, अब कोई परेशानी नहीं है। अब हम भी यही चाहते हैं कि इस वक्त भी हमारे नगर सेवक हमारे अशरफ आज़मी ही आए जीत के। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे क्या चाहते हैं कि क्या डेवलपमेंट और जो है कुर्ला में होना चाहिए? हमारे अशरफ आज़मी साहब ने जो है बहुत डेवलपमेंट के नाम से तो बहुत सारे काम किए और प्राइवेटों ने काम किया। रोड का क्या, मैं गाजी मियाँ दरगाह पे रहता हूँ, गाजी मियाँ का दरगाह का और नगर सेवक थे, इतनी बुरी कंडीशन थी मैं आपको बता नहीं सकता हूँ कि रोड का इतना बड़ा प्रॉब्लम था, गटर का प्रॉब्लम था, प्लस जो बाथरूम का प्रॉब्लम था। इन्होंने जब आए जीत के और सारे मामलों को सोल्व किया और बहुत अच्छा बनाया। हमारा गाजी मियाँ दरगाह एक बहुत बहुत दूर तक लोग जानते हैं और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। पानी, गटर, इस वक्त हर चीज़ उपलब्ध है। मैं अपने नेताजी को मुबारकबाद दूंगा, इंशाल्लाह फिर आए, फिर उसी तरीके से काम करें। हम लोग हमेशा उनके साथ में थे और साथ में इंशाल्लाह रहेंगे। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे किस तरीके से डेवलपमेंट की बात जो करते हैं वो पूरा हो रहा है? ना काम बहुत हुआ है, अभी बहुत होएगा सामने, लेकिन नगर सेवक ऐसा ही रहना चाहिए। बच्चे लोग भी वही भाई के नाम से जाना जाता है, नगर सेवक अच्छे हैं, ठीक है। जी बिल्कुल, जिस तरीके से लगातार हम एक बार और आपसे जानना चाहेंगे डेवलपमेंट के बारे में, तो क्या आपकी योजनाएं हैं, आगे किस तरीके से काम करना है? देखिए, जो स्लम है, नया डीपी प्लान आ रहा है। नए डीपी प्लान के अंतर्गत हमारे यहाँ समस्या सबसे बड़ी ये थी कि ये फनल में है, फ्लाइंग जोन में है और यहाँ पर बहुत बड़ी तादाद में हाइट रिस्ट्रिक्शन होने की वजह से बिल्डिंगें डेवलप नहीं हो पा रही थी। और उसके अलावा जहाँ मैं खड़ा हूँ, राम बच्चन जैसे इलाका है, गाजी मियाँ दरगाह पे मसरानी लेन का इलाका है, ये सारे इलाके जो है वो गार्डन प्लॉट में है। महानगर पालिका की नई स्कीम के तहत हम लोग 30% या 33% जगह जो है वो ओपन स्पेस के लिए छोड़कर और बाकी जगह पर रीडेवलपमेंट कर सकते हैं। ये एक बड़ी खुशखबरी है। हालांकि मैंने महानगर पालिका को इस बात के लिए आग्रह किया है, मैंने पत्र भी लिखा कमिश्नर को, मैंने कई बार मीटिंग भी की कि फ्लाइंग जोन में आने की वजह से जो 33% जो रिस्ट्रिक्शन आप डाल रहे हैं कि ओपन स्पेस छोड़िए और बाकी की जगह पर बिल्डिंग बनाइए, उसको और कम कर दीजिए, क्योंकि हाइट की वजह से यहाँ बिल्डिंग नहीं बनेगी। अगर ये सारी मेरी बातें मान ली जाएंगी तो आपको मैं यकीन दिलाता हूँ कि आने वाले कुछ सालों में ये जो स्लम है यहाँ पर, ये एक बड़ी नई बिल्डिंग में तब्दील हो जाएगा और यहाँ के लोगों की ज़िंदगी जो है वो आम तौर पर जो बड़े लोग रहते हैं वैसी हो जाएगी। यहाँ स्कूल का मामला था, हमने स्कूल लाया। यहाँ पानी की कमी थी, हमने पानी लाई, सड़कें बनाई। यहाँ पर स्लम के अंदर छोटी छोटी जो समस्याएं थी महिलाओं की, उनके साथ हम जुड़े। और मेरा दावा है, अगर आप किसी भी गली और किसी भी मोहल्ले में आप चले जाएं, किसी अनजान आदमी से पूछ लें, किसी महिला को पूछ लें, एक तो वो मेरा नाम जानेगी
और दूसरी बात यह है कि वो ये ज़रूर कहेगी कि अशरफ आज़मी मेरे दरवाजे पर मेरी समस्याओं के लिए मेरे पास आकर खड़ा रहता है और वो मेरे लिए काम करता है। जी बिल्कुल सर, जिस तरीके से अगर स्लम कुर्ला में स्लम एरिया ज़्यादा है तो जिस तरीके से जो हम कहें अपराध की जो संख्या है वो भी ज़्यादा बढ़ जाती है, तो किस तरीके से उससे निजात पाने के लिए आप लोग किस तरीके से कार्य करते हैं? देखिए, सबसे बड़ी चीज़ यहाँ किसी भी स्लम की है वो ये है कि नशे की लत। आप यकीन जाने, हमने बहुत से मूवमेंट चलाएं, बहुत सी धार्मिक ऑर्गेनाइजेशंस हैं, बहुत सी सोशल ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो नशा मुक्ति पे काम कर रही हैं। हमने उसके लिए उनके साथ मिलकर काम किया, लोगों को समझाने बुझाने का काम किया। आप देख रही हैं कि जिस तरह के हालात स्लम में हैं बेरोज़गारी के, मैं आपको दावा करता हूँ एन्युलम के तहत और दूसरी जो महानगर पालिका की जो रोज़गार योजनाएं हैं जिसमें हम ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें हम रोज़गार की गारंटी देते हैं, ऐसे कंप्यूटर की स्कीम है, ऐसे होटल मैनेजमेंट की स्कीम है, ऐसे जो है आमतौर पर गरीब और कम पढ़ी लिखी महिलाओं के लिए हाउस कीपिंग वगैरह की जो सुविधाएं, मुझे इस तरह की जो ऑर्गेनाइजेशंस काम कर रही हैं उनको मैंने साथ में लिया है। आप यकीन करेंगे कि इस इलाके से कम 22 लड़कियां ऐसी हैं जिनको हमने 5 स्टार होटल्स में रिसेप्शनिस्ट या स्टूवर्ड के काम पर लगाने का काम किया, और वो इसलिए हो सका कि महानगर पालिका की महिला बाल कल्याण का जो विंग है उस विंग के तहत और महाराष्ट्र गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट की जो स्कीमें हैं उस स्कीमों को क्लैप करके ये काम चल रहा है। आज भी आप जाएंगी तो मैं अभी एलवार्ड के नहीं निकल रहा था, इत्तेफाक से आप लोग क्या फ़ोन आ गया मेरे पास, आप वहाँ जाकर देखेंगी आज भी हम बचत गट के लिए काम कर रहे हैं और हम नई स्कीमों में अलग अलग ऑर्गेनाइजेशंस को पकड़ के कम पढ़े लिखे लड़कों को अभी काम देने के लिए हमने एक स्कीम लाई है। मेरे पास एक स्कीम है, आपके माध्यम से पता चले तो मैं कहना चाहता हूँ कुर्ला के लोगों को और मुंबई शहर के लोगों को कि वो मेरे पास आएँ अपने राशन कार्ड को लेकर, अपने आधार कार्ड को लेकर। मेरे पास एक ऐसी स्कीम है जो 5वीं तक पढ़े लिखे लोग हैं, जो 10वीं तक पढ़े लिखे लोग हैं या फिर 10वीं से जो ग्रेजुएट किए हुए लोग हैं। पहली स्कीम में कम पढ़े लिखे लोगों के लिए रूम अटेंडेंट का एक जॉब है जो 3 स्टार 4 स्टार 5 स्टार होटल में, उसकी ट्रेनिंग हम दे रहे हैं महानगर पालिका की तरफ से। आप उसके बाद चली जाएंगी तो वेटर्स की स्कीम है, जो 10वीं तक पढ़े बच्चे हैं उनको वेटर्स बड़े होटलों में 3 स्टार 4 स्टार 5 स्टार होटल में वेटर्स की नौकरी के लिए ट्रेनिंग दी जा रही है और जॉब दी जाएगी। और ग्रेजुएशन के बाद जो बच्चे पढ़े लिखे हैं उनको रिसेप्शनिस्ट का और इसी तरह के दूसरे काम दिए जाएंगे। जी बिल्कुल सर, जिस तरीके से इस तरीके से आप यहाँ पे इलाकों में काम कर रहे हैं तो हम ये जानना चाहेंगे कि और नगर सेवकों को क्या सीख लेनी चाहिए, किस तरीके का अपने इलाके में जो है वो काम करना चाहिए ताकि जो लोग हैं वो खुश हों। बिल्कुल, मैं ऐसा समझता हूँ कि आइए मैं ऐसा समझता हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि कुर्ला के अंदर अगर आपको काम करना है तो ना सिर्फ स्लम के लिए काम करना है, बल्कि ईमानदारी से अगर देखा जाए तो वहाँ के लोगों को अपने को हर तरह से सुविधाएं देने के बाद उनके एजुकेशन का ध्यान देना है, उनको स्किल बनाना है, उनको जॉब दिलाना है, नशे की लत के खिलाफ काम करना है और आने वाले दिनों में राम बच्चन जैसे जो इलाके हैं उनके रीडेवलपमेंट के लिए काम करना है। मैं आज भी आपके माध्यम से ये कहना चाहता हूँ कि जहाँ भी मेरे इलाके में रीडेवलपमेंट हो रहा है, मेरी सोसाइटी के लोग जहाँ भी काम कर रहे हैं वहाँ उनको एक सिक्योर है कि हमारा नगर सेवक हमारे लिए खड़ा है और किसी भी तरह की कोई अगर नाइंसाफ़ी होगी तो उसके खिलाफ किसी भी बिल्डर के सामने खड़े होकर हमको इंसाफ दिलाना। बिल्कुल, हम यहाँ पे आपको दिखाएंगे कि बड़ी संख्या में महिलाएं भी मौजूद हैं। हम उनसे जानना चाहेंगे कि आखिर वो क्या चाहते हैं कि उनके इलाके में किस तरीके से डेवलपमेंट हो और किस तरीके से नगर सेवक जो दावा कर रहे हैं वो काम हो। आपसे जानेंगे, नगर सेवक जिस तरीके से काम कर रहे हैं क्या चाहते हैं कि काम से खुश हैं? चाहते हैं ना हमारे एरिया को अच्छा बनाए, ये नहीं कि हमारे एरिया में बाहर के लोग आए और गुंडागर्दी करके घर बना ले, महल बना ले, सब बना ले और हम लोग जो वहाँ रहने वाले तकलीफ में आ जाए। हम लोग जो पूरी जिंदगी वहाँ 50 साल से रह रहे हैं उनको तकलीफ दे रहे हैं। गुंडे लोग खड़े रहते हैं दरवाजे के पास, सीढ़ी खड़ी करती है, बाइक खड़ी करती है दरवाजे पे ला ला के, चर्स गांजा पी रहे हैं। और वो नगर सेवक तो कह रहे हैं कि वो इस तरीके से काम कर रहे हैं आपके लोगों के लिए, वो पुलिस के साथ में भी मिलकर आप लोगों की सुविधाओं के लिए कार्य कर रहे हैं। जी बिल्कुल, आपसे जानेंगे क्या कहना चाहती हैं? अरे वहाँ पर 12-1 बजे राती का, 2 बजे राती का, संझवे से 10 बजे से दारू शराब हेन तेन सब पिए लगा था ना। और वहाँ सीढ़ी निकाल लिया, उतना दुकान टेबल लेकर निकाला। हाँ, वहाँ पर सीढ़ी पर दुनिया भर का लोग बैठता है। हम लोग किससे करने जाएंगे? अरे हमरा वहाँ दुकान है, बेवा बखस औरत हूँ, हमारा दुकान पर सीढ़ी निकाला है और इस सीढ़ी पर चढ़ के, माले पर चढ़ के दारू शराब पिया था सब, समझ गए? वो सीढ़ी के हमको हटाना है, उससे बहुत तकलीफ है। आप लोगों ने पुलिस स्टेशन में कंप्लेंट वगैरह नहीं की? कंप्लेन आप लोगों ने पुलिस स्टेशन, कोई सुनता नहीं है, कोई सुनता नहीं है। सब कहते हैं वहाँ जाओ, नेता के पास जाओ, इसके पास जाओ, कहते हैं कि कोई नहीं सुनने वाला है। वो कहते हैं हमारा काम नहीं, वो कहते हैं हमारा काम नहीं। काम किसका है ये? जी बिल्कुल, अशरफ आज़मी जी आपसे जानना चाहेंगे क्या कहना चाहते हैं?
देखिए ऐसा है कि ऐसा है कि जहाँ तक मैंने कहा ना आपको कि रात को किसी मोहल्ले में कुछ गुंडों का खड़ा होना, इसके लिए पुलिस में कंप्लेंट होती है। पुलिस का काम है ये सब। पुलिस के बारे में हम अगर इनकी बात है, मैंने एक बार और भी कहा था कि भाई कोई बाइक खड़ा कर दे पड़ोस का आदमी, कोई बगल के लोग, तो उनके लिए जो समस्या होती है उसमें हम लोग बुलाकर समाधान करने की कोशिश करते हैं। लेकिन अब बगल के लोग हैं, उनकी लड़ाई है और वो लड़ाई में आमतौर पर पुलिस का जो रोल होता है उसको अदा करना चाहिए। मैंने कहा नशे के खिलाफ़ जो काम हो रहा है उसमें जहाँ भी हम लोग कोशिश कर सकते हैं उसके लिए काम कर रहे हैं। नशे के अंदर जो लोग लिप्त हैं उनके लिए जो रिवाइव करने का काम है वो भी किया जा रहा है। और जहाँ तक मेरा काम है, जो नगर सेवक का काम है, वो मेरा काम है। पुलिस का जो काम है वो पुलिस का काम है। लॉ एंड ऑर्डर का मसला पुलिस को देखना है। हमारी शिकायत होती तो हम ये बोलते हैं, लेकिन पड़ोस का कोई मामला रहेगा और उसमें अगर कोई शिकायत होगी तो मैं अपने साथ जाकर किसी को बोल सकता हूँ। लेकिन मैं वहाँ पर खड़े रहकर किसी को ये बोलूँ कि भाई आप इस तरह से जो है वहाँ पर रात को क्यों खड़े हैं या दिन को क्यों खड़े हैं, तो वो पुलिस को दिखना। लेकिन सर जिस तरीके से वो महिला बता रही हैं कि पुलिस की जगह से भी उन्हें भटकाया जाता है कि इसके पास जाइए या उसके पास जाइए, तो आप उन लोगों के साथ में सपोर्ट के लिए खड़े रहते हैं? मुझे लगता है कि मेरा जो काम है पानी लाने का, मेरा जो काम है रास्ता बनाने का, गटर बनाने का, छोटे छोटे सुख दुख और तकलीफ़ में आने का, तो ये लगाने का, जो मेरी बहन बात कर रही है वही मुझे मेडिकल कैंप लगाने के लिए अपना रूम देती है, उस बात को मानेगी वो। तो भाई ठीक है, उसकी जो समस्या है, बगल का एक आदमी वहाँ पर मोटरसाइकिल लगाता है और मोटरसाइकिल का ये करता है, उनका दावा ये है कि भाई जी बिल्कुल, हाँ बोलिए। पर वो जो हमारे घर के बाजू में सीढ़ी जबरदस्ती खड़ी कर दी है, बोले कि हम ये सीढ़ी हटा देंगे, मगर वो सीढ़ी हटाए नहीं। अब वो सीढ़ी जबरदस्ती खड़ी कर दी है। अब वहाँ पे जो चरसी गरदुल्ले सब आते हैं, सब हमारे घर के पास कोई बाइक खड़ी कर देगा, बोलो तो हटाओ, तो बोलते हैं नहीं यहाँ हम रहते हैं। अरे भाई तुम रहते हो तो क्या करेंगे, घर में किसी के बाइक खड़ी करेंगे? तो जबरदस्ती डबल सीढ़ी खड़ी कर दी घर के पास। सर आप क्या करना चाहेंगे, किस तरीके से मदद कर सकते हैं आप? आपको मैं बताना चाहता हूँ कि रुकिए आप, मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जिसकी ये बात कर रही हैं वो ऑलरेडी मामला, जिन लोगों ने वो जगह बनाई थी उनके खिलाफ कंप्लेंट हुई और वो मामला अभी हाल ही में पिछले 17 तारीख को उसका डेमोलिशन रखा गया था। लेकिन वो डेमोलिशन इसलिए नहीं हो गया कि हाई कोर्ट ने उनको अगले महीने की 11 तारीख तक की इंटरिम रिलीफ दी है। तो वो जो जगह उन्होंने बनाया उसके खिलाफ तकरार भी हुई है और उसको वो सीढ़ी एक बीच में है, उसको तोड़ने का भी कार्रवाई जो है महानगर पालिका की तरफ से जारी है। आप चाहें तो वो इनकी शिकायत के बारे में आप महानगर पालिका में पता कर सकती हैं। महानगर पालिका खुद हाई कोर्ट में इसके खिलाफ गई है और दोनों सीढ़ी के खिलाफ। ये सीढ़ी का समस्या इतना बड़ा नहीं। सर छोटे से शब्दों में जानना चाहेंगे कि डेवलपमेंट तो होता ही है, लेकिन लोगों का विकास किस तरीके से होगा? देखिए बहुत अच्छी बात यह है कि मैंने आपको कहा कि छोटी छोटी चीज़ों को लेकर जब हम लोग ये काम करते हैं तो उसमें आमतौर पर लोगों के घरों में पढ़ाई का मामला हो, लोगों के घरों में ऊपर ले जाकर थोड़ा सा उनके लिए रोज़गार का मामला हो, लोगों के लिए छोटी मोटी जो सुविधाएं हो, वो हम लोग उसके लिए काम करते हैं और पूरी ईमानदारी और ताकत के साथ। आपसे जानेंगे, अगर कम शब्दों में अगर कहना चाहें तो क्या कहना चाहते हैं? एक नगर सेवक के तौर से आपका क्या रिएक्शन होना चाहिए? देखिए हमारा ये रिएक्शन है कि हमारे मोहल्ले में इतना गंदा पानी बहता है, संडास बाथरूम का पानी बहता है, नमाज पढ़ने वाले लोग उसी रास्ते से जाते हैं और हम जब कंप्लेन करते हैं तो कहते हैं हम नहीं जाएंगे, वो कहते हैं हम नहीं जाएंगे। तो हम कहाँ से क्या करा जाए? आप ये बताएं, मस्जिद का घर है, रास्ता है, सब आते जाते हैं, संडास बाथरूम का पानी पूरा गली में मोहल्ले में। अब इससे बीमारी नहीं फैलती, ये बीमारी नहीं फैलेगी तो क्या होगा आप बताइए? बाथरूम का बंद हो जाए तो अच्छी बात बा, है ना? हाँ, जितना सीढ़ी रहता उतना सीढ़ी काट के सब बाथरूम बह के आता, सब नमाज पढ़ने वाला आदमी जाता ना आवता ना, घर में हुए लात गोड़ जाता, ऊपर में बहता है, कोई सुनता नहीं है। बिल्कुल, वहीं पे हम कहना चाहेंगे कि लोग कहीं पे नाराज हैं तो कहीं पे खुशी जता रहे हैं कि उनके नगर सेवक उनके लिए काम कर रहे हैं। कल फिर किसी और इलाके में आपके साथ हम मौजूद रहेंगे। आज के लिए बस इतना ही।